फ्रेंड्स, अगेन वी आर कंटिन्यूइंग विद द इंटीग्रेशन फॉर बीकॉम फिफ्थ सेम एडवांस्ड मैथमेटिक्स एंड दिस इज क्लास 10। आई होप दैट यू हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू द अदर 9 क्लासेस। सो फ्रेंड्स, लेट अस कम टू प्रॉब्लम नंबर 19। This is the problem I have given on problem number 19. So this type of problem requires a little bit your thinking, like 4x minus 49 is here, and if we take 4 outside, it is x minus 49 by 4, and इसको मैं लिख सकते हैं कि x root x का square, 7 by 2 का square, root x square minus 7 by 2 का square और 4 outside। Friends, let us put x root is equal to z। So, अगर मैं x रूट को z पुट करते हैं तो 1 बाई टू एक्स रूट, जो x रूट का डेरिवेटिव dx इक्वल टू dz। सो dx बाई रूट एक्स अगर करेंगे तो ये आएगा 2 रूट 2 dz। सो फ्रेंड्स, अगर मैं dx बाई एक्स रूट का प्लेस में 2 dz में लिख सकते हैं, इस प्लेस में dx by x root का प्लेस में 2dz मैं लिख सकते हैं। Now this I can write here 4z square minus 7 by 2 का square। क्यों? मैं root x को z पकड़ लिए, therefore this is your z square divided माइनस 7 बाई 2 का स्क्वायर। सो आई हैव रिटन, आई हैव टेकन दिस 4 हियर, सो 4 जेड स्क्वायर 7 बाई 2 का स्क्वायर, दिस 2 एंड दिस 4 विल बी कैंसल्ड, 1 बाई 2 विल बी रिमेनिंग हियर, 1 बाई 2। सो दिस इज जेड स्क्वायर माइनस 7 बाई 2 का स्क्वायर। नाउ दिस क्वेश्चन reduces to this formula x square minus a square। So 1 by 2 is here, 1 by 2 a, a is equal to 7 by 2, this is a, so 2a, a equal to 7 by 2, 2 cancel, this is 2 into 7, that is your 1 by 14, and z is equal to root x, so z minus 7 by 2, root x minus 7 by 2, root x plus 7 by 2. So I can give the answer here. I can also continue with one, two more lines just to simplify this. So friends, अगर इसी तरह क्वेश्चन आएगा तो आपको कैसे पता है कि मैं एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर फॉर्म में जाना है? अगर 49 है ये 7 का स्क्वायर और ये 4x, फ्रेंड्स जहां भी आप एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अप्लाई करेंगे वह उधर 4x इज देयर, टेक 4 आउटसाइड, x का कोई भी प्रीफिक्स रहेगा उसको बाहर लेके आप ये फॉर्मूला को डिजाइन कीजिए। मत कीजिए कि 2 रूट एक्स का स्क्वायर, 2 रूट एक्स का स्क्वायर भी आप लिख सकते हैं, बट ये गलती हो जाएगा, प्रॉब्लम विल बी रॉन्ग, बिकॉज हियर देखिए इधर कोई x का प्रीफिक्स नहीं है। सो फॉर्मूला का हिसाब से, फॉर्मूला का ढंग से आपको ये एन क्वेश्चन को डिजाइन करना है। सो जो भी एक्स का प्रीफिक्स रहेगा उसको बाहर ले लीजिए और 7 49 बाई 4 आ जाएगा,
then you can continue with the problem. So let us make another one, two lines, that is 1 by 14 log a LCM 2x root minus 7 divided by 2 divided by 2x root plus 7 divided by 2 plus c. So 1 by 14 log 2x root minus 7 divided by 2x root plus 7. These two cancel plus c. This is your final answer for problem number 19. Let us start with problem number 20. This is problem number 20. So अगर आप 1 प्लस एक्स स्क्वायर को जेड पुट करते हैं तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आपका 2x आ जाएगा. इसलिए मैं द फर्स्ट स्टेप टू द प्रॉब्लम, उसको डेरिवेटिव करने से ये जो फंक्शन, इस फंक्शन आता है, इसलिए द फर्स्ट स्टेप ऑफ द प्रॉब्लम इज सब्स्टिट्यूशन. Second step will be your application of formula. So in two step is applicable. One is substitution, then simplify, then apply the formula, then the problem will be solved. So let us start. Let 1 plus x square is equal to z. 1 का डेरिवेटिव 0, दिस इज 1, दिस इज योर 2x, dx इज इक्वल टू dz. नाउ 2x प्लस 1 dx इज इक्वल टू dz. वी कैन राइट 2x प्लस 1 माइनस 9 dx minus 9. So 2x plus 2x dx is equal to dz. This we have to put. 2x minus 8 को मैं लिख सकते हैं. आपका जो 2x plus a minus 8 is there. We can write in this form, that is 2x plus 1 minus 9. This will divide the function into two functions. दो function हो जाएगा. So this 2x plus 1 dx I have to bring here. So let us come to the problem. I am taking this, that is your 2x plus 1 minus 9 divided by 1 plus x square dx. So this function 2x plus 1 divided by 1 plus x square dx minus 9 divided by 1 plus x square will be dx. So I can write 2x plus 1 dx is equal to dz. ये जो आप देखते हैं ऊपर में, ये पूरा आपका dz हो जाएगा, ये और ये मिला के dz हो जाएगा, और नीचे भी आपका जो फंक्शन है ये आपका dz divided by root over z. Because we have taken 1 plus x square is equal to z. Minus, we are taking 1 by 1 plus x square. This is your 1 plus x square. So, friends, let us come to 1 plus x square. इसको थोड़ा रीअरेंज करना है क्योंकि डायरेक्ट उसका कुछ इंटीग्रेशन नहीं आता है,
उसका इंटीग्रेशन तो आपका जेड टू दी पावर माइनस टू करके आ जाएगा। इसका इंटीग्रेशन करने के लिए इसको एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर या एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बट रूट इज देयर फ्रेंड्स। अगर रूट है तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल करने हैं, रूट नहीं है तब ये दोनों से कोई एक फॉर्मूला इस्तेमाल करने हैं। सो फ्रेंड्स वी विल अप्लाई दिस फॉर्मूला ओवर हियर। सो बिकॉज रूट इज देयर पहले में लिखते हैं इसको एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वन। नाउ यू सी दिस इज एक्स स्क्वायर। आई हैव टू एक्सप्रेस ये जो एक्स लिखते हैं उसको टू ए बी फॉर्म में लिखेंगे क्योंकि ये स्क्वायर टू हाफ इंटू एक्स प्लस हाफ का स्क्वायर ये आपका हो जाएगा टू टू कैंसल सिर्फ एक्स रहेगा ये वन बाई फोर। अगर मैं थ्री बाई फोर एड कर देंगे तो फिर वन आ जाएगा। प्लीज सी द अरेंजमेंट हियर ए स्क्वायर टू ए बी बी स्क्वायर प्लस इतना लिखेंगे कि ये वैल्यू चेंज नहीं होगा। ये वन बाई फोर थ्री बाई फोर करने से वन आ जाता है। सो आई कैन राइट एक्स प्लस वन बाई टू का स्क्वायर एक्स प्लस वन बाई टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री टू का स्क्वायर आपका फोर। सो दिस वी कैन एक्स प्लस हाफ का स्क्वायर सो दिस वी कैन राइट ओवर हियर दिस इज योर एक्स प्लस वन बाई टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर और dx। सो फ्रेंड्स इफ आई अप्लाई हियर योर dz इंटू z टू द पावर माइनस वन बाई टू माइनस नाइन एंड दिस विल बी दिस इज एग्जैक्टली विद द फॉर्मूला दिस इज a प्लस x प्लस a स्क्वायर प्लस रूट थ्री बाई टू इसका स्क्वायर dx। सो फ्रेंड्स दिस इज अगेन x टू द पावर n फॉर्मूला n प्लस वन बाई एन प्लस वन दिस इज इक्वल टू योर z टू द पावर वन बाई टू क्योंकि माइनस हाफ प्लस वन और वन बाई टू माइनस नाइन ये आपका इधर आएगा log मॉडुलस x का प्लेस में लिख देते हैं वन बाई टू और प्लस एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर आपका इसी फॉर्मूला में आएगा। ये जो आप देखते हैं उसी फॉर्मूला में आ जाएगा क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर मीन्स दिस वन इसी को ही मैं अरेंज करके आपका इसी फॉर्म पर लिखे हैं। तो इसको एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर का रूट ये इधर रूट है तो दिस एट टर्म द मीनिंग ऑफ दिस इज दिस वन क्योंकि इससे ही मैं आपको बनाए थे एक्स प्लस वन बाई टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री बाई टू टू का स्क्वायर। सो आई कैन राइट दिस वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस सी दिस विल बी योर ये टू रूट जेड जेड आपका ये आपका जेड इज इक्वल टू ये जो हाफ है तो रूट लिखेंगे वन प्लस एक्स स्क्वायर ये आपका जेड है और इधर लिखेंगे माइनस नाइन लॉग एक्स प्लस वन बाई टू प्लस वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस सी दिस विल बी योर आंसर।
So friends, this will be your answer, and hope if you like my video, please subscribe and give your comments. Your comments are very valuable, and let us continue with some more classes on integration, so that if you have not read the integration, then you can go through all these video, and that will give you some lot of help for your forthcoming exam. Thank you.